यह प्यारा तोता इस ट्रेन की पटरी पर एक नारियल के पेड़ को लगाता है, फिर उसी नारियल के पेड़ पर पानी को डालता है। अब नारियल का पेड़ बड़ा होने लगता है और उसमें बहुत सारे नारियल लगने लगते हैं। फिर तोता मजे से नारियल का पानी पीने लगता है। तभी अचानक उसी पटरी पर एक ट्रेन आ जाती है। तोता ट्रेन को रोकने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन नारियल के पेड़ से टकरा जाती है और नारियल का पेड़ टूट कर बिखर जाता है। लेकिन कुछ समय बाद उसी टूटे नारियल के पेड़ से एक छोटा नारियल का पौधा उगने लगता है। लेकिन तोता फिर भी रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।